अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत ठीक है? अच्छा, ये ना मैंने ना वो है उकाड़े के साथ है जानवर 52 रियाल। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे काम शुरू किया मैंने डेयरी फार्म का। तो ये सामने आपके सामने जो नज़र आ रहे हैं कि आपको जो हमने राफ्टर में कैंची वगैरह तैयारी की है, ये पर फुट में तकरीबन है 5 किलो पर फुट में 5 किलो है। ये सेंटर वाला हमारा पिलर आ रहा है तकरीबन 26 सेंटर वाला, और साइड वाला हमारा है 12 किलो। बाकी आपके सामने काम शुरू कर दिया हमने। बाकी आपके सामने इंशाल्लाह जैसे ही प्रोजेक्ट कंप्लीट होता है इंशाल्लाह आपको मैं वीडियो बना के सेंड करूँगा। और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करो और लाइक करो। इंशाल्लाह आपको हर चीज़ डिटेल के साथ बताऊँगा। ओके।